इंडिया से हो लेकिन अब्रॉड में जॉब करने चाहते हो तो ये रोल सीरियसली तुम्हारे लिए है। ब्लूबर्ड कॉर्पोरेशन डेटा एनालिस्ट रोल के लिए हायरिंग कर रही है। इस रोल में रिपोर्ट्स, एक्सेल, पावर बीआई, डैशबोर्ड और ट्रेंड एनालिसिस करना पड़ेगा। मतलब कंपनी ग्रोथ के लिए इंसाइट्स देने पड़ेंगे। पैकेज तुम्हें 6 LPA से लेकर 12 LPA तक जा सकता है। नॉन-टेक ग्रेजुएट्स जिनको एक्सेल, डेटा टूल्स आते हैं वो भी इस रोल के लिए ट्राई कर सकते हैं। अगर तुम्हें अप्लाई करना है तो तुम्हें कुछ नहीं करना है, सिंपली कमेंट में लिख दो अप्लाई, डिटेल अप्लाई, लिंक में तुम्हें DM कर दूंगी। और ऐसे ही डेली जॉब अपडेट्स के लिए पेज को फॉलो करना मत भूलना।